दुख की तरह नमक भी सफेद है, दुख की तरह नमक भी सफेद है, जगजग सफेद। नमक और कुछ नहीं, दुख ही है। यह पृथ्वी का तीन भाग पानी, दुनिया के आंसू ही। यह पृथ्वी का तीन भाग पानी, दुनिया के आंसू ही हैं, इसी से बनता है नमक। नमक खाते हैं, नमक खाते हैं, इसलिए हमारा खून नमकीन है, आंसू नमकीन है, पसीना नमकीन है, यहाँ तक हृदय भी। हृदय तो है ही दुखों का भंडार, हृदय तो है ही दुखों का भंडार, नमक का भंडार, इसीलिए दिल के रोगियों को मना होता है नमक खाना। नमक खाकर ही हम दुख भोगते हैं, नमक खाकर ही हम दुख भोगते हैं, इसीलिए हमारे जीवन का तीन भाग दुख है। फिर भी नमक सबका प्रिय है, नमक के बिना हमारे पेट में अन्न नहीं जाता, नमक बिना स्वाद होता है मीठा। हमारी जीभ को सबसे ज्यादा पसंद है नमक, कारण अकारण हम नमक खाते हैं, कारण अकारण हम नमक खाते हैं, कारण अकारण हम दुख भोगते हैं। सुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं, दुख में भी हमारे आंसू नमकीन होते हैं। बच्चे नमक नहीं खाते, बच्चे नमक नहीं खाते, उन्हें दूध में खुशियाँ यानी चीनी मिलाकर देनी पड़ती है। इसके बाद धीरे धीरे एक दिन उन्हें भी अच्छा लगने लगता है नमक। तब माएँ पड़ोसियों के आगे घोषणा करती है, उनके बच्चे को दूध अच्छा नहीं लगता, पसंद है केवल नमकीन, केवल नमकीन। इस तरह बच्चे भी धीरे धीरे नमक के शिकार होते हैं, दुख के शिकार होते हैं। पैर पौधों को भी नमक पसंद है, पैर पौधों के भी नमक पसंद है, नमक पाकर वे बढ़ते हैं। जंगल के जानवर क्या नमक पसंद करते हैं? करते होंगे, लेकिन उन्हें मिलता कहाँ होगा, कैसे खाते होंगे पता नहीं, लेकिन पालतू मवेशी नमक पसंद करते हैं। गृहस्थ उन्हें नमक खिलाकर अपने दुख का सहभागी बनाते हैं। एक दिन नमक ने मुझसे पूछा, हाथी के साथ मेरा क्या संबंध है, जो हाथी के मरने पर मेरे साथ दफनाते हैं उसे? पूछा, उस ताकतवर जानवर के अंदर भी कोई दुख है क्या जिसे नमक से ढकना पड़ता है? मैंने कुछ नहीं कहा, मैंने कुछ नहीं कहा, नमक को कैसे समझाऊं आदमी का विज्ञान, नमक भी भावुक है। जब इंसान नहीं रहेगा, जब इंसान नहीं रहेगा तब भी रहेगा नमक, जब दुनिया नहीं रहेगी तब भी रहेगा नमक, क्योंकि तब ईश्वर आंसू बहाएगा, और आंसू का मतलब ही तो नमक है। नमक बचा रहेगा, बसा रहेगा ईश्वर का आंसू बनकर। यह रहस्यमय और गूढ़ चरित्र का नमक, जिसने हमें इतना दिया है, इतना दिया है, जिसने दी है हमें जीवन की अमूल्य संपदा दुख का पाठ, जिसने दिया है हमारे जीवन में तैरने को आंसुओं का एक समंदर, उस नमक को मेरा नमस्कार, उस नमक को मेरा नमस्कार। धन्यवाद।